आ जाओ आ जाओ। कहाँ लेके जा रहा है, हैं? पापा सड़क पार करा रही हूँ, ये देखो। पापा इस साउंड के तो मुझे गाड़ी दिला दो। इसी साउंड की वजह से तुझे मैं गाड़ी नहीं दिला रहा। चल और सुन, हाँ ई रिक्शा दिलवा दूंगा तेरे को। 2 पैसे घर पे भी आएंगे। कल को तेरी शादी का रिश्ता भी चल लिया है तो तेरा रिश्ते वाली भी समझेंगे कि बच्चा कमाता है। चल, इसी वजह से तो मैं कामयाब नहीं हो रही है पापा। अरे मैं 2 दिलवा दूंगा तू।